रिश्तों को जोड़ा आज तू तो उसको अपनी रहमत से जोड़ दे और जो दुनिया में रिश्तों को तोड़ता रहा रब रबदार में आज उसको अपनी रहमत से दूर कर दे रिश्तों को तोड़ने वाले की नफरत रब आदमी शब कदर की रात में नहीं करते और घर नई न तो कदर की रात में रिश्ते तो, तोड़ने वाले शख्स की नहीं होती और फिर एक और अजीज अखबार अगर

कि अगर मेरी उम्मत के किसी शख्स ने दुनिया के अंदर रिश्तों को जोड़ने की खातर बेशक वो मजलूमी क्यों ना हो जिसके ऊपर जुल्म किया गया हो, ज्यादतें की नहीं हो वो हक पर ही क्यों ना हो इसके बावजूद वो अगर जाकर अपने रिश्तेदारों को रिश्तों जोड़ने की खातर नीयत से कि मेरे नब ने रिश्ते जोड़ने का दस दिया है रिश्ते तोड़ने का दस कर दिया वो इस नीयत और इरादे के साथ अपनी को मार के, अपनी ख्वाहिशात को दबा के जाकर वो रहने की खातर पांव पकड़ लेता है माफी मांग लेता है रसूल को फरमाया फरमाया वो बेमती जिसने दुनिया के अंदर रिश्तों को जोड़ने की खातर माफिया मांगी सिरा रहने की रिश्ते को जोड़ा और दुनिया वालों की नजर में

अपने उसमती को जिसत कोम तब के इंसानों के सामने अपने उसमती को ज दुनिया में रिश्तेड़ने की खातर अपनी इज्जत को मिटा दिया था वह अच्छा दुनिया के सामने उसको इज्जतों से नवा करूंगा उसको इस्ते करूंगा

दूसरे को बिछाड़ दे दूसरे को शरीर कर दे दूसरे को इज्जत के जनाजे निकाल देखे को ताकतवर समझते हैं लेकिन गुस्से है के, है। के वक्त गुस्से में काबू पा लिया जो गुस्से को दबा दे तो फल करने वाला रिश्तों को तोड़ने तो वाले की नफरत के नहीं होती चाहे तो जितनी मर्जी तलावत करे जितनी मर्जी कुरान कुरान खानिया करे जितने मर्जी वो तहजब करे लेकिन जब तक वो रिश्तों को तोड़ने को खत्म नहीं करता रिश्तों को छोड़ने की मेहनत और कोशिश नहीं लगता उसके भाई आपकी बागा में कबूल तीसरा शख्स फरमाया कि दिल में कीड़ा रखने वाला जो दिल में लोगों के लिए बक्स पाने वाला हो तो वह इस में उसकी मफरत मतलब नहीं होती दिलों को हर के लिए साफ करें दिनों से मैं बुचाल निकाले जाहरी सफाई भी लाजमी है लेकिन सफाई के साथ साथ अंदरूनी सफाई सबसे ज्यादा लाजम और जरूरी है जाहिर से खुशबुओं का आना कोई इतनी बड़ी बात नहीं जाहिर से पसीने के बदबू आना कोई इतना बड़ा आया नहीं लेकिन अगर किसी के अंदर से बदबू आ रही हो तो विरासत की ले और बुर्स की की नफरतों की ये सबसे बड़ी बदबू है और आज हम अपने माशरे में देखें इर्द गिर्द दाएं-बाएं सबसे बढ़कर यहां जहां के देखें कि हमारे दिलों के अंदर कितनी मोहब्बत है दूसरे के लिए हम कितना दूसरों को मिलाने का दर्ज देने वाले हैं कितना जोड़ पैदा करने वाले हैं और कितने तोड़ पैदा करने वाले हैं जहां देखें नफरत के दर्ज दिए जाते हैं नफरत के बीच मारे जाते हैं हर एक नफरत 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 फैला रहा है कोई सोने से एक नजर आएगा जो मोहब्बत को लेकर फिरता होगा लेकिन नफरत फैलाने वाले की शबे कदर की रात में नफरत नहीं होती तो अगर हमारे अंदर ये बुराई मौजूद हैं, तो हम अपने अंदर से आज ही आज की रात के आने से पहले पहले अपने अंदर से बुराइयों को खत्म करेंगे और फिर ये रात बड़ी कीमती रात है इस रात को रब को राजी करने में गुजारे इस रात की खराबात क्या है कि रात को कीमती है किसमें हम चरागाह किस करने में इसको जाया करते हैं हम इस रात को आप देखेंगे गली कोचों में पटासे रात जश्न का समा है ये रात जश्न के लिए नहीं है ये रात रात मांगने के लिए है और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दिया दीन वो है जो कुरान और हदीस हमें देता है वो दीन नहीं है जो हम अपनी तरफ से बना लिया और फिर एक और बात जो इस शब में अक्सर देखी जाती है कि मीठी चीज बनाकर तकसीम की जाती है क्योंकि ये शब्द बरात की रात है हाँ मोहब्बत पैदा करने के लिए रिश्तों को कायम करने के लिए के अलावा भी ये सब कुछ किया जा सकता है लेकिन मखसूस के साथ मनसूख करके हुए काम करना ये बेहतर कहलाता है और फिर स्पीकर खोल देना, पूरी रात स्पीकर खोल के को उसमें जिक्र रोजगार शुरू कर देना ये इबादत नहीं है बनने है, हमारे साथ स्पीकर से अल्लाह तहत रहा बाकी है

दूसरों पर तकलीफ पहुंचाने में अपनी तरफ से पूरी कोशिश करते हैं दूसरों को हमारी जहां से तकलीफ पहुंचे आतिशबाजी होगी कितने घरों के अंदर कोई मजबूर लोग हैं मासूर हैं बीमार हैं बूढ़े हैं सबकी नींद हराम करके ये अपने लिए रब की बारगाह में दुआएं कर रहा है कि मेरी मफरत हो जाएगी और फिर रब्बुल ने साफ तौर पे साफ तौर पे वाजे तौर पे

माफ कर देगा और जब बंदों के हकों उठाए जब बंदों के साथ जानते कि जिसकी जमीन दबाई जिसके हक दबाए जिसके माल खाए जिसके नाम पर झूठ बोलकर अपनी प्रॉपर्टी माल बनाया वो भी रब माफ कर देगा तो उसी सूरत माफ नहीं होंगे जब तक उससे माफी ना मांगे जब तक उसका हक हाँ उसको वापस न दे दे उस वक्त तक वो गुना माफ नहीं होते चाहे सारी जिंदगी तहज्जुद में नाक रगड़ रगड़ कर चला जाए का रोजमर्रा के आमूल मूलभूत के बारे में सवाल होगा